आवाज जा रही है क्या? हेलो हाँ बोल ना, कौन है? फोन रखूं क्या? हेलो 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 अंकल, मेरी बात तो सुनो। आपकी बेटी है ना, बड़ी सैड इन दिनों। उसे घूमने के लिए लेके जाऊं क्या मैं कहीं? उसे सैड न रखो, कितनी क्यूट है ना वो, बड़ी म्यूट है ना वो। उसे लाउट करूँ क्या? उसका हर एक मैटर सॉर्ट आउट करूँ क्या? एक बार करने का मुझे मौका दो तो सही, उसके हर एक डाउट को मैं आउट करूँ क्या? एक बात कहूँ क्या, बहुत टाइम हो गया, जैसे सीधा मैं कहूँ ऐसा क्राइम हो गया। अंकल प्लीज आई एम सॉरी, बुरा मत मानियो, मुझे आपकी बेटी से बहुत प्यार हो गया।